नमस्कार मैं वर्तिकारा है और आप देख रहे हैं न्यूस पोरेशन जहां शादी विभा करवाने में माता पिता की हालत खराब हो जाती है कई बार उन्हें देख का टेंशन होता है तो कई बार लड़कों के पास नौकरी नाराने के बाद लड़की की शादी तूट जाती है लेकिन आज हम आपको जो खबर बताने जा रहे हैं इस खबर में एक पिता काफी परिशान हो चुके हैं कि वो अपनी बेटी की विभा इस म महले में पिता अपनी बेटी का शादी करवाना चाहते हैं वहाँ जलंजमाओ का सम्मस्या कई दिनों से बना हुआ है जिसके बाद बाहाँ पर कोई भी बेटी के पिता शादी करवाना नहीं चाहते हैं विस्तार से आंसून के सीजन में बारिश के पानी का सरकों और महलों में जमा होना आम बात है खासकर बिहार में जल जमाओ एक गंभीर समस्या है बारिश के दिनों में लोगों को कई तरह की परिशानियों का सामना करना पड़ता है मगर क्या आपने कभी सुना है कि जलजमाओ की वज़े से किसी का रिस्ता तूट गया हो आपको बता दें कि मधुबनी जिले के प्रकर्ण की फुलहर पंचायत में ऐसा ही मामला सामने आया है जहां जलजमाओ के चलते एक यूबक की सगाई तूट गई अब यह मामला इलागे में चर्चा का विसाय बन गया है आपको बताते चले कि फुलहर गौं के यूबक दुखी मुख्या ने बताया कि करीब 15 दिन पूर्व सलहा गौं से उसके वे लिए शादी का रिस्ता आया था दोनों परिवारों के बीच बातचीत के बाद रिस्ता तै हो गया गत सप्ता हुई बारिश के कारण उसके मोहले में जलजमाओ हो गया और फिर जब लड़की वाले फलदान के लिए घर आये तो घर के सामने जलजमाओ देखकर रिस्ता तोड़ दिया तोखी मुख्या का कहना है कि लड़की वालों ने उन लोगों से कहा कि जिस मोहले में इतना जलजमाओ हो और लोगों का घर से निकलना मुश्किल हो जाए वहाँ अपनी बेटी को कैसे व्यादे आखिरकार मोहले में जलजमाओ की सम्मंसिया उसे यूबक के लिए आफ़त बन गई यूबक ने अपने गौँ और मोहलों में जलजमाओ से निजात दिलाने के लिए प्रशासन से गुहार लगाई है यूबक के पिता राम जतन मुख्या दूसरी राज्जी में रहकर मजदूरी करते हैं आगे आपको पताती चले कि ग्रामीन एबम पूर्व मुख्या पती राम प्रकास उर्फ छोटे साह ने बताया कि जलजमाओ के कर गौँ के यूबक की शादी कर रिस्ता तैहोने के बाद तूट जाना दुखद है जबकि यहाँ केबम एतिहासिक धरोहर मा गिरीजा का पवितर अस्थान है ग्रामीनों ने अस्थानिय विधायक, सांसद और जिला प्रशासन के पताधीकारियों से जलनिकासी के लिए गौहार लगाई है इसके लिए जल जमाउ का काहना है इस खबर में इतना ही लेकिन और फिर वीडियो और खबरों केलिए आप वह इससा जुर्एं जोड़े रहे झाल झाल